एक बार की बात है। एक भूखी लोमड़ी जंगल में खाना ढूंढ रही थी। बहुत देर तक घूमने के बाद उसे एक अंगूरों की बेल दिखाई दी। बेल पर रसीले, मीठे अंगूर लटक रहे थे। लोमड़ी के मुंह में पानी आ गया। वह उछलकर अंगूर तोड़ना चाहती थी, लेकिन बेल बहुत ऊंची थी। वह बार बार कूदती, पर हर बार नाकाम रहती। थोड़ी देर बाद वह थक गई और गुस्से में बोली, ये अंगूर तो खट्टे हैं, मुझे नहीं चाहिए। और वह वहां से चली गई। असल में अंगूर मीठे थे, पर लोमड़ी ने अपनी असफलता छुपाने के लिए झूठ बोल दिया।